बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाक ऑथेंटिक वेदर में खुश आमदीद। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल पाक ऑथेंटिक वेदर को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हर नई आने वाली अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। इस वक्त सुबह के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, ताहम सोब मौसमी खेल बारखान और कोहलू में चंद एक मकामात पर तेज़ हवाओं और आंधी के साथ गरज चमक के साथ तेज़ बारिश में तवक्को। पंजाब के सूबे में बेशतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, जबकि मैदानी इलाकों में बाद अज दोपहर गिरदो आलूद तेज़ हवाओं चलने के इम्कान। ताहम जीडी खान, राजनपुर, लिया, मुल्तान, भावलपुर, रहीम यार खान, सादकाबाद, गलियात, मरी और गिरदोनवा में चंद एक मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश में तवक्को। केपी के बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहेगा, ताहम स्वात, करम, वज़ीरिस्तान, कोहिस्तान, देर और डीजी खान में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश में तवक्को और साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ तेज़ बारिश और साथ साथ मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बिखरी बिखरी बारिश देखने को मिलेगी। समंदरी तूफान बनने तक कियास आराइयाँ जारी रहेंगी, फ़िलहाल इंतज़ार फरमाइए। कराची के शुमाल में आज ताकतवर थंडर सेल बनने के इम्कानात मौजूद हैं। शिद्दत रही तो आंधी और गरज चमक के साथ कुछ इलाकों में बारिश होगी। आने वाले दिनों में समंदरी बादलों की शिद्दत बढ़ेगी और रिमझिम बूंदाबांदी हल्की बारिश होती रहेगी। बेशक अल्लाह ही सब कुछ जानता और हिकमत देता है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।